हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन। मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन में आप सबका स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं कफ के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। कफ एक प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। ये इंडिकेट करता है कि आपके रिस्पायरेटरी सिस्टम में कोई गड़बड़ी है या कोई डिजीज है जिसके कारण कफ आ रही है। बेसिकली कफ दो टाइप का होता है। एक प्रोटेक्टिव कफ जिसको हम वेट कफ कहते हैं, और नॉन प्रोटेक्टिव कफ जिसको हम ड्राई कफ कहते हैं। तो कफ को हम मेनली टू स्टेजेस में देखते हैं। एक होता है एक्यूट कफ और दूसरा होता है क्रोनिक कफ। और जो एक्यूट कफ 3 सप्ताह तक रहता है, और जो क्रोनिक कफ होता है वो, अगर आपकी जो खांसी है, कफ है, वो 4 हफ्ते से ज़्यादा हो गई है तो उसको हम क्रोनिक कफ कहते हैं। कफ का जो कारण है वो बहुत सारे हैं, जिसमें एलर्जी हो गया, किसी को डस्ट से होता है तो किसी को धुएं से, तो किसी को स्मेल से, किसी को परफ्यूम से। इसके अलावा स्मोकिंग हो गया, स्मोकिंग से भी कफ होता है। और अस्थमा हो गया, निमोनिया हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया। ट्यूबरक्लोसिस हो गया, वन ऑफ द मोस्ट कॉमन कॉज है ट्यूबरक्लोसिस से, टीबी से, टीबी में कफ आना। और सीओपीडी हो गया। सीओपीडी मतलब सीओपीडी मीन्स क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज हो गया। गैस्ट्रो इसोफिजियल रिफ्लेक्सेस डिजीज हो गए, जिसको हम जीईआरडी बोलते हैं। इसके अलावा हार्ट में कोई दिक्कत है, हार्ट फेलियर है या कार्डिक प्रॉब्लम, उनमें इस कंडीशन में भी कफ आता है। तो सबसे मेन चीज़ है कफ का जो कारण है वो पता करना है कि किस कारण से कफ आ रहा है। अगर आपको कफ के साथ फीवर आ रहा हो, वेट लॉस हो रहा हो, नाइट स्वेटिंग मतलब रात में पसीना हो रहा हो, तो कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि आपको ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है। ये ट्यूबरक्लोसिस के सिम्टम हैं। अब हम बात करते हैं इसके डायग्नोसिस के बारे में। इसमें क्या क्या जांचें होती हैं। तो ब्लड टेस्ट होता है, स्पूटम कल्चर टेस्ट होता है, और चेस्ट एक्सरे होता है, सीटी स्कैन होता है चेस्ट का, जिससे कि प्रॉपर डायग्नोसिस होती है कि हाँ किन कारणों से कफ हो रहा है। प्रॉपर डायग्नोसिस करने के लिए ये सब टेस्ट करानी आती है, और जिससे कि आपकी जो कारण है वो पता चल जाता है कि किन कारणों से आपको कफ है, वो किन कारणों से हो रहा है। और कारण जानकर ही उसका प्रॉपर इलाज किया जा सकता है। तो इसमें इसका कारण जानना बहुत ज़रूरी है। इसमें प्रॉपर डायग्नोसिस होना बहुत ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहला जो पॉइंट है वो है टेक अ लॉट ऑफ वाटर। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, जिससे कि म्यूकस अगर म्यूकस है तो वो क्या होता है कि म्यूकस क्या होता है कि वो लूज होके कफ के थ्रू बाहर निकल जाता है, जिसे सकते हैं वेपराइज कर। इसके अलावा स्टीम इन्हेलेशन लें, मतलब भाप लें। और इसमें मेडिसिन भी दी जाती है। मेडिसिन आपकी डायग्नोसिस करके आपको प्रॉपर मेडिसिन इसमें दी जाती है, जिसमें एंटीबायोटिक्स दी जाती है, एंटी हिस्टामिन मेडिसिन दी जाती हैं, और कफ सिरप भी दी जाती हैं, जिसमें अगर आपकी कंडीशन देखी जाती है कि कैसी कफ है, ड्राई कफ है कि वेट कफ है, मीन सूखी खांसी है कि खांसी में कुछ बलगम आ रहा है। अगर ड्राई कफ है तो इसमें एंटी टर्सिव मेडिसिन दी जाती है। अगर वेट कफ है तो मिकोलाइटिक मेडिसिन देते हैं। इसके अलावा एनाल्जेसिक एनासेड्स मेडिसिन देते हैं अगर फीवर हो या स्वेलिंग हो। जब तक इसकी प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं होगी तब तक इसका जो ट्रीटमेंट है वो संभव नहीं है। तो सबसे पहले इसका प्रॉपर डायग्नोसिस होना चाहिए कि कफ का कारण क्या है, तब आपका प्रॉपर ट्रीटमेंट होगा। तो उसके लिए आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा। तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर कफ आपको 3-4 वीक से ज़्यादा है तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, डॉक्टर से ज़रूर मिलें और प्रॉपर डायग्नोसिस करवाएं और ट्रीटमेंट लें। बस ओके, बस आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर। जय हिंद।